दोस्तों आपने काफ़ी बार देखा होगा कि जब भी हम अपने टीवी के चैनल्स चेंज करते हैं या फिर टाटा स्काई सेटअप बॉक्स के जब जो हमारे चैनल्स आ रहे होते हैं, चाहे एचडी ले लो चाहे एसडी ले लो, तो उसमें किसी किसी चैनल्स पे तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होती है या किसी किसी चैनल्स पे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम लो होती है। तो दोस्तों हम उसको अपने टीवी के रिमोट से भी वॉल्यूम को बढ़ाते हैं घटाते हैं, पर ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है। तो ऐसा क्यों होता है और इसे हम कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि आज इसी के बारे में आपसे बात करने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं डीकोड न्यूज़। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल को प्रेस कर लें, जिससे मेरी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये जो साउंड की जो प्रॉब्लम है वो क्यों आती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो ब्रॉडकास्टर जो चैनल जो हमारे को सेटअप बॉक्स पे हमारे चैनल जो भेज रहे हैं, उनकी एक लिमिट होती है, एक बाउंडेशन होती है कि इतने पिच के ऊपर आवाज़ फटने लग जाती है। तो उन्होंने एक लिमिट सेट कर रखी है, इतनी लिमिट के ऊपर आप नहीं जा सकते। तो इसी तरीके से जब हमारे सेटअप बॉक्स तक वो सिग्नल आता है, जो ब्रॉडकास्टर हमारे जो चैनल जो सिग्नल भेजता है, वहाँ पर एक लिमिट दी गई है कि आप इससे ज़्यादा बढ़ा नहीं सकते, इससे ज़्यादा घटा नहीं सकते। पर एक बहुत अच्छा ऑप्शन दिया होता है हमारे टाटा स्काई बॉक्स सेटअप बॉक्स के अंदर कि आप अपने हिसाब से वॉल्यूम को सेट कर सकते हैं कि आप अपने जो सेटअप बॉक्स का जो ऑल ओवर जो चैनल्स हैं उनकी वॉल्यूम को कितना हाई सुनना चाहते हैं और कितना लो सुनना चाहते हैं। तो इसी की सेटिंग के बारे में आज आपसे मैं बात करना है। तो दोस्तों, उस सेटिंग्स को हम कैसे करेंगे और उस सेटिंग से क्या फ़ायदा होगा, मैं आपको इसका पूरा एक लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ। तो चलिए फिर आगे हम इसको एग्जांपल करके देख लेते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कि हम अपने टाटा स्काई की जो वॉल्यूम है उसे हम कैसे बढ़ाएंगे या घटाएंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने मॉनिटर के अंदर अपना टाटा स्काई एचडी का कनेक्शन कर रखा है। अब अगर आप जानना चाहते हैं कि आप अपने टाटा स्काई एचडी सेटअप बॉक्स को आप अपने मॉनिटर में कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और कैसे उसका मज़ा ले सकते हैं, तो दोस्तों मैंने यहाँ आई बटन पर लिंक दिया हुआ है वीडियो का, आप उसमें जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और साथ ही साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, उसमें भी आप जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि आप अपने मॉनिटर में अपना टाटा स्काई सेटअप बॉक्स आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए वो दोस्तों अब बात करते हैं कि हम अपनी इसके जो वॉल्यूम है टाटा स्काई की वो से हम कैसे बढ़ाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना होम थिएटर कनेक्ट कर रखा है फिलिप्स का, और आप यहाँ पे इसकी देख सकते होंगे इसकी जो वॉल्यूम है वो भी मैंने बढ़ा रखी है। और ये देखिए अब मैं इसकी अपने जो सेटअप बॉक्स का चैनल है, देखिए मैं यहाँ से इसकी वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो ये इसकी हाई वॉल्यूम है दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी मैंने ये फुल वॉल्यूम कर दी है। तो अब इसे हम कैसे और बढ़ा सकते हैं या और घटा सकते हैं, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं इसे ये म्यूट कर देता हूँ। और अब आपको करना क्या है, आपको देखिए आपको जाना है ये सेटिंग्स के अंदर, ये देखिए ये जो सेटिंग्स का बटन है इसको आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जाके आपको जाना है नीचे यूज़र सेटिंग्स में, ओके करेंगे। उसके बाद जाना है दोस्तों आपको अपनी साउंड सेटिंग में जाएंगे और देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको सेट टॉप बॉक्स वॉल्यूम लेवल बता रखा है। तो बस इसको आपने इस राइट एरो से इससे बढ़ाना है। अब आप अपने हिसाब से जितना बढ़ाना चाहें बढ़ा सकते हैं और जितना घटाना चाहे घटा सकते हैं। ये देखिए ये मैंने यहाँ पे इसको फुल वॉल्यूम कर दिया है और यहाँ पे देखिए आप जिस तरीके का साउंड मतलब सुनना चाहते हैं डॉल्बी में, डॉल्बी डिजिटल में या पीसीएम में, वो यहाँ से आप सेट करके, और ये ब्लू वाला जो बटन है इसको आप ओके कर दिए तो देखिए आप वॉल्यूम कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। मुझे भी चिल्ला चिल्ला के आपके लिए बोलना पड़ रहा है, तो आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से अगर आप इसे लो करना चाहते हैं साउंड सेटिंग में जाइए और यहाँ से इसे लो कर दीजिए। ये देखिए वॉल्यूम बढ़ती जा रही है। अब ये देखिए मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ तो ये देखिए आवाज़ एकदम कम हो चुकी है। तो ये आपका ऑटो डिफ़ॉल्ट और जितने भी एचडी हों चाहे एसडी हो, सबके आपकी वॉल्यूम एक जैसे सेट कर देगा और एक जैसी वॉल्यूम आपकी आने लगेगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपका इस सवाल का जवाब आपको मिल चुका होगा कि आप अपने जो ऑडियो है उसे आप कैसे बढ़ा सकते हैं और कैसे घटा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।